अस्सलाम वालेकुम चैनल, वेलकम बैक टू माय गाइस। लगता है तो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस आज मैं आपको अपने फार्म का टूर करवाऊंगा। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो गाइस अभी मैं फार्म में आ गया हूँ। तो ये पौधे लगे हुए हैं कुछ, ये आप देख सकते हैं, ये कुछ दरख्त हैं। बाकी यहाँ एक रूम है, बाकी सारे इधर से साइड से जानवर भी हैं। तो अभी आपको मैं रूम भी दिखा देता हूँ। ये देखें, ये रूम है। ये देखें गाइस, 2 चारपियाँ पड़ी हैं। उसके अलावा ये सोफ़े वगैरह हर चीज़ और पंखे शंखे लगे हुए हैं गाइस। तो ये यहाँ पर मतलब कोई भी ऐसे आ जाता है तो बैठ जाता है। बाकी शाम के टाइम यहाँ बाहर निकाल लेते हैं। उसके अलावा गाइस यहाँ पौधे वगैरह ये देखें, ये कुछ फलदार भी लगे हुए हैं। ये देखें, ये अनार लगा हुआ है गाइस। ये अभी ना अनार ना बिल्कुल छोटा छोटा है, लेकिन जो हमारे बाग में लगा हुआ है ना वो ज़्यादा बड़े हैं, मतलब वो अच्छे खासे लगे हुए हैं और मीठे भी हैं। तो इंशाल्लाह एक दिन मैं अपने बाग का भी व्लॉग बनाऊंगा, आपको वो भी दिखाऊंगा। तो बाकी ये देखें, ये कुछ पौधे हैं। ये ख़राब, ये सूख गया है सारा। अभी मैं आपको जानवर वगैरह दिखाता हूँ, आगे चलते हैं। तो ना ये देखें, ये मैं यहाँ आ गया हूँ। ये देखें, ये कुछ जानवर हैं। और गाइस यहाँ पर ही आपको मैं जगह दिखाता हूँ। यहाँ पर हमारी पहले ना कुछ बकरियाँ बंधी हुई होती थी, बट अफसोस वो ना कुछ अर्सा पहले यहाँ से चोरी हो गई थी रात के टाइम। तो कोशिश तो अभी जारी है कि चोर मिल नहीं रहे, लेकिन इंशाल्लाह जल्द मिल जाएंगे। बाकी वो बहुत अच्छी बकरियाँ थी, वो चोरी हो गई हैं। ये देखें, ये कुछ यहाँ पर जानवर ठहरे हुए हैं। ये वाला सबसे मतलब छोटे वाला है और मुझे ये बहुत प्यारा लगता है। ये देखें गाइस, अभी हमारी एक और वो थी गाय छोटी, तो ना उस पर ना एक साइड से अल्लाह लिखा हुआ था, एक साइड से मोहम्मद लिखा हुआ था, बट वो अभी नहीं है। तो गाइस बाकी एक दिन मैं कोशिश करता हूँ इसके अंदर जाऊँ। बाकी ये हमारी बहुत पुरानी गाय हैं, ये आपको शक्ल से भी पता चल रहा होगा, ये बहुत पुरानी गाय हैं हमारी। तो खैर गाइस, गर्मी बहुत है गाइस। मैं असल में ट्यूबवेल पे नहाने आया था, तो मैंने कहा कि फार्म का व्लॉग बना लेते हैं। ये देखें गाइस, अभी मैं अंदर जाने लगा हूँ, मगर मुझे इस भैंस से बहुत डर लग रहा है। ये जैसे मुझे देख रहे हैं ना, मुझे लग रहा है कि मुझ पर अटैक ना कर दे। तो गाइस अंदर नहीं जाते, अंदर जाना खतरे से खाली नहीं है। इस साइड पे जा सकते हैं, लेकिन इधर नहीं है, कोई जानवर वगैरह नहीं ठहरे हुए। तो हमारा यहाँ डॉगी भी है, लेकिन वो फ़िलहाल बैठा नहीं है, पता नहीं कहाँ गया हुआ है डॉगी। तो बाकी ना देखते हैं, ये डॉगी शायद यहाँ कहीं हो। ये देखें, ये डॉगी की जगह है, यहाँ बैठता है वो, इसमें पानी वगैरह पीता है। बाकी यहाँ से दूसरी साइड पे ये जगह सारी, ये देखें, ये खाली पड़ी हुई है। इसके साथ ये सारी हमारी ज़मीन वगैरह है। ये देखें, ये घास वगैरह उगा हुआ है। ये गाइस जो घास से पीछे वाली ज़मीन है ना, यहाँ पर पहले हमारी पिच होती थी। ये इधर यहाँ पर हमारी पिच होती थी, लेकिन अब आप देख सकते हैं यहाँ ट्रैक्टर चल गया और अब कुछ ना कुछ यहाँ उग जाएगा। इस वजह से यहाँ पर अब हम पिच ख़त्म करनी पड़ेगी हमें। पिच ख़त्म हो गया, अब हमने वहाँ नई पिच बनाई हुई है। आपने व्लॉग देखा होगा, हमारा पहला व्लॉग। तो गाइस फिलहाल आगे चलते हैं ज़रा, शायद डॉगी मिल जाए, पता नहीं कहीं कहीं होगा, पता नहीं गाइस डॉगी कहाँ चला गया। ये देखें गाइस, ये हैं सारे जानवर। अभी ये इस टाइम ज़रा धूप होती है तो इधर अंदर बंधे हुए होते हैं। उसके बाद नहीं, इनकी ये जगह है, नहीं तो यहाँ होते हैं ये। तो अभी फ़िलहाल तो ये अंदर हैं। ये अब सारे ये जगह खाली होती है, क्योंकि यहाँ से बकरियाँ चली गई हैं अब। बाकी वो जो अंदर हैं वो कुछ अंदर रहते हैं और वहाँ से सिर्फ भैंस बाहर आ जाती है। बाकी ये सारे बाहर बनते हैं। ये देखें गाइस, गाइस ये कितना प्यारा है। तो गाइस फ़िलहाल बहुत गर्मी है, बाकी नहाएंगे शाएंगे फिर। ये देखें गाइस, ये सारा घास वगैरह पड़ा हुआ है। ये घास काटने वाली मशीन, यहाँ से घास वगैरह काटते हैं। ये देखेंगे यहाँ भूसा पड़ा हुआ है। वैसे मैं आपको और भूसा भी दिखा देता हूँ जहाँ ज़्यादा पड़ा हुआ होता है। ये देखें, ये मशीन है, यहाँ से घास काटते हैं। तो गाइस अभी चलते हैं, आपको मैं भूसा वगैरह दिखाता हूँ। गाइस बहुत पसीना आ रहा है, बहुत गर्मी है। ये देखें गाइस, ये काफ़ी सारा भूसा पड़ा हुआ है।
क्योंकि काफ़ी सारे जानवर हैं ना, तो 1 साल के बाद ही फिर गंदम उगती है, इसी वजह से इतना सारा इकट्ठा करके रखना पड़ता है। तो गाइस अभी मैं नहाता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा। इंशाल्लाह जल्द मैं आपको अपने बाग का भी टूर करवाऊँगा। तो गाइस थैंक यू गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई व्लॉग। अल्लाह हाफिज़।